दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं इस ब्लूटूथ सर्किट बोर्ड को। दोस्तों इस सर्किट बोर्ड में जो फॉल्ट है ये बहुत सारे ब्रांड के स्पीकरों में देखने को मिलता है और इसके सिम्टम भी सभी में अलग अलग तरीके से दिखाई देते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आप उन सभी फॉल्ट को बड़ी ही आसानी से रिपेयर कर पाएंगे। चलिए देखते हैं इस बोर्ड में क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों जैसा कि आप सुन पा रहे होंगे कि इस स्पीकर में आवाज के साथ साथ एक क्रैकिंग साउंड भी सुनाई दे रहा है। इसके अलावा जब भी म्यूजिक में कोई लो फ्रीक्वेंसी यानी कि धमक की आवाज आती है तो ये बोर्ड रीस्टार्ट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं इस तरह के फॉल्ट में हम कैसे इस बोर्ड को टेस्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपके स्पीकर में आवाज के साथ सिर्फ क्रैकिंग साउंड आ रहा है पर वो रीस्टार्ट या बंद नहीं हो रहा है तो इस केस में स्पीकर खराब हो सकता है। तो इसलिए ऐसे में आपको इस स्पीकर की जगह कोई दूसरा स्पीकर कनेक्ट करके देखना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि सेम साइज का स्पीकर हो, स्पीकर कोई छोटा या बड़ा कोई भी हो सकता है। बस आपको ये कंफर्म करना है कि उसमें क्रैकिंग साउंड आता है या नहीं। अगर दूसरे स्पीकर में भी क्रैकिंग साउंड आ रहा है तो ऐसे केस में आपको सर्किट के नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में एक कैपेसिटर लगाना होगा। इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है जिसे आप इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। लेकिन ये सर्किट क्रैकिंग साउंड के साथ साथ रीस्टार्ट भी हो रहा है तो इससे ये तो कंफर्म हो गया कि इसमें स्पीकर खराब नहीं है। दोस्तों ये फॉल्ट तब आता है जब एम्पलीफायर आईसी को उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से एम्पियर नहीं मिल पाते। इसे हम वोल्टेज के जरिए भी चेक कर सकते हैं। इसके लिए हम मल्टीमीटर को डीसी वोल्ट की रेंज पर रखकर बैटरी के पॉइंट पर वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए यहाँ पर ये है 3.8 वोल्ट। अब ये ट्रैक यहाँ से इस डायोड पर आया हुआ है, यहाँ पर भी वोल्टेज सेम है। डायोड से ये स्विच की इस पिन पर गया हुआ है, यहाँ भी वोल्टेज सही है। अब दोस्तों जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो ये पिन इस स्विच की बीच वाले पिन से कनेक्ट हो जाती है। तो इस पर भी हमें सेम वोल्टेज मिलनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर हमें मिल रहे हैं 3.5 वोल्ट। ये देखिए इस पर है 3.8 वोल्ट और इस पर है 3.5 वोल्ट। दोस्तों इस वाले सर्किट में तो वोल्टेज का डिफरेंस बहुत ही इजीली नजर आ गया, जबकि इस सर्किट पर कोई लोड भी नहीं है, यानी कि हमने इसमें कोई सॉन्ग भी नहीं प्ले किया हुआ है। लेकिन दोस्तों कई केस में हमें इन दोनों वोल्टेज में ऐसा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता जब तक कि हम उसमें कोई सॉन्ग प्ले ना करें। सॉन्ग प्ले करने के बाद स्विच की बैटरी वाली साइड की पिन की अपेक्षा सर्किट वाली साइड की जो पिन है उस पर वोल्टेज ज्यादा ड्रॉप होगी। ये देखिए लोड पड़ने पर ये 3.4 वोल्ट तक ड्रॉप हो रहे हैं, जबकि अगर स्विच ठीक होगा तो इन दोनों पिनों पर वोल्टेज सेम रहेगी। जो ड्रॉप होगा वो भी दोनों पर सेम ही होगा क्योंकि दोनों पिनें इंटरनली स्विच के थ्रू कनेक्ट हैं। अब प्रॉब्लम स्विच की ही है, ये क्लियर करने के लिए हम इन दोनों पिनों को जोड़ देते हैं। ये देखिए अब क्रैकिंग साउंड भी नहीं आ रहा है, बोर्ड शट डाउन नहीं हो रहा और वोल्टेज भी बहुत ज्यादा ड्रॉप नहीं हो रही है। इसका मतलब है कि यह स्विच खराब है, इसे हमें बदलना पड़ेगा। इस स्विच का बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों इस स्विच को निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन इसके लिए भी मैं आपको एक आसान तरीका बताता हूँ। इस स्विच की सभी पिनों पर आप थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा सोल्डर लगा लीजिए। अब किसी ट्विजर या नाइफ की मदद से स्विच को हल्का सा बाहर की तरफ खींच के रखिए और इन सभी पिनों के सोल्डर को सोल्डरिंग आयरन से एक साथ मेल्ट करने की कोशिश कीजिए। ये देखिए जैसे ही सारे पिनों का सोल्डर मेल्ट होगा स्विच अपने आप छिटक के बाहर निकल जाएगा, क्योंकि उसको हमने पहले से ही बाहर की तरफ खींचा हुआ है। अब पीसीबी के इन होल्स को हमें क्लीन करना है। दोस्तों अगर आपके पास सोल्डरिंग विक नहीं है तो कोई बात नहीं, अब ये काम किसी भी कॉपर वायर से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको ये चीज करके भी दिखा देता हूँ। ये देखिए अब सभी होल एकदम क्लियर हो गए हैं। ये है नया स्विच, इसको हम इसमें लगा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप ये सेम स्विच अरेंज ना कर पाए तो आप इसकी जगह कोई भी स्विच लगा सकते हैं। जी हाँ, कोई सा भी स्विच लगा सकते हैं। इस पर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, इस आई बटन पर क्लिक करके आप उसको भी देख सकते हैं। लाइफ मिलाए म्यूजिक, म्यूजिक मिलाए लाइफ। यू वांट टू बी फ्री।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगी। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिए और ऐसी ही और यूजफुल वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।